हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल एजुकेशन गुरुजी पे। रेलवे की तरफ से एक बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है आपके लिए कि रेलवे ने अपनी आंसर की जारी कर दी है। आंसर की हुई रिलीज़। ये हमने थंबनेल लगाया, आरआरबी ग्रुप डी वालों के लिए खुशखबरी है। आरआरबी ग्रुप डी आंसर की आ गई है। आंसर की तो रेलवे की तरफ से आंसर की रिलीज कर दी गई है। तो आप इसमें देख सकते हो आपके कितने नंबर आए, क्या रूल्स है, रेलवे ने क्या डाला है। तो चलो हम आगे देखते हैं। तो आगे अभी तक अब एजुकेशन गुरुजी को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको यहाँ से सब्सक्राइब करना है और इस घंटे वाले बटन को भी दबा दीजिए ताकि हम नए अपडेट्स लाते हैं तो आप तक पहुँच सके नोटिफिकेशन के ज़रिए। चलो देखते हैं रेलवे ने क्या। ये रहा ग्रुप डी परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी। अजमेर रेलवे में ग्रुप डी भर्ती के लिए आयोजित की गई प्रारंभिक लिखित परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी कर दी है। अभ्यर्थी उत्तर कुंजी में दिए जवाबों पर अपनी आपत्ति 14 से 19 जनवरी तक दर्ज करा सकेंगे। अभ्यर्थियों को प्रति प्रश्न आपत्ति के लिए 50 रुपये शुल्क भी जमा करवाना होगा। आपत्ति सही पाए जाने पर अभ्यर्थियों को ये शुल्क लौटा दिया जाएगा। रेलवे में ग्रुप डी के 62,907 पद भर्ती के पूरे देश में लगभग 1,90,00,000 अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। प्रारंभिक लिखित परीक्षाएं 17 सितंबर से प्रारंभ होकर दिसंबर 2018 में समाप्त हुई। यानी कि इसमें ये बताया गया है कि रेलवे की तरफ से ये न्यूज़ आ रही है कि 14 से 19 जनवरी तक अगर आपको कोई प्रश्न में आंसर की में अगर कोई दिक्कत आती है तो आप उसकी शिकायत कंप्लेंट कर सकते हैं। उसमें 50 रुपये शुल्क है और अगर आपकी आपत्ति सही अगर पाई गई तो 50 रुपये वापस रिटर्न कर दिए जाएंगे आपको। और जो 62,000 पे जो रेलवे ने वैकेंसी निकाली उसके आंसर की आ गई है और रिज़ल्ट भी इसका बहुत जल्दी आने वाला। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे रखा है, वहाँ से आप उसे अपना जो आंसर की है वो डाउनलोड कर सकते हो। और इसके अंदर 1,90,00,000 विद्यार्थियों ने इसमें फॉर्म भरा है और 2018 में समाप्त हुई है ये भर्ती, इसकी परीक्षा। तो चलिए हम देखते हैं कि आपको किस तरीके से आंसर की डाउनलोड करना है। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ पे क्लिक करना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे आ जाना है। यहाँ पे आ जाओगे आप, कैंडिडेट लॉगिन रिस्पॉन्स एंड ऑब्जेक्शन फॉर्म। यहाँ पे आपको यूज़र आईडी डालना है, जो आपके जो परमिशन लेटर उस पर लिखी हुई है यूज़र आईडी वो डालना है, रजिस्ट्रेशन नंबर, और आपको पासवर्ड डालना है और आपको डेट ऑफ बर्थडे डालना है और फिर लॉगिन कर देना। लॉगिन करने के बाद आपकी वो जो आंसर की है वो डाउनलोड हो जाएगी। चलो, thanks for watching my channel. Please subscribe and get latest update.